Redmi ने अपना नया फ्लैगशिप स्मार्टफोन Redmi K20 Pro लॉन्च कर दिया है और इस वीडियो में हम करेंगे इसकी अनबॉक्सिंग और आप में से एक लकी व्यूअर को मिलेगा Redmi K20 Pro। इससे पहले हम वीडियो स्टार्ट करें, आप गिज़मो इंडिया यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आने वाली सारी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। बॉक्स के अंदर सबसे पहले हमें देखने मिलता है एक और बॉक्स, उसके नीचे है Redmi K20 Pro। और क्या है बॉक्स के अंदर, एक चार्जर जो 27 वॉट फास्ट चार्ज सपोर्ट करता है और एक USB Type-C डेटा केबल, एक हार्ड केस और कुछ डॉक्यूमेंटेशन। तो बस यही सारी चीजें मिलती है हमें Redmi K20 Pro के बॉक्स के अंदर। चलिए फोन की स्ट्रक्चर चेक कर लेते हैं। फ्रंट में दिया गया है एक कंप्लीट डिस्प्ले जिसमें आपको कोई नॉच देखने नहीं मिलता है। टॉप की तरफ दिया गया है एक पॉपअप सेल्फी कैमरा, 3.5mm ऑडियो पोर्ट और सेकेंडरी माइक्रोफोन। राइट की तरफ दिया गया है पावर बटन और वॉल्यूम लॉक कीज और बॉटम में दिया गया है सिम ट्रे, USB Type-C पोर्ट, प्राइमरी माइक्रोफोन और स्पीकर ग्रिल। और बैक में दिया गया है ट्रिपल रेड कैमरा, LED फ्लैश और Redmi की ब्रांडिंग। चलिए Redmi K20 Pro की स्पेसिफिकेशंस चेक कर लेते हैं। Redmi K20 Pro आता है 6.39 इंच फुल HD प्लस एमोलेड डिस्प्ले के साथ जो प्रोटेक्टेड है Corning Gorilla Glass 5 से। और इस स्मार्टफोन में देखने मिलता है हमें इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर जो 7th जनरेशन इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है। ये फोन चलता है Android 9 Pie पर जो MIUI 10 के साथ आता है। Redmi K20 Pro चलता है Snapdragon के लेटेस्ट फ्लैगशिप प्रोसेसर Snapdragon 855 पर जो साथ में आता है अप टू 8GB रैम और अप टू 256GB इंटरनल स्टोरेज के साथ। Redmi K20 Pro में हमें देखने मिलता है 4000 mAh की बैटरी जो 27 वॉट फास्ट चार्ज भी सपोर्ट करता है। कैमरा डिपार्टमेंट की बात करें तो इसमें दिया गया है ट्रिपल रेयर कैमरा जिसमें है 48 मेगापिक्सल का Sony IMX586 मेन सेंसर, 8 मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस और 13 मेगापिक्सल का Samsung S5K3L6 अल्ट्रा वाइड एंगल सेंसर जो 124 डिग्री तक कैप्चर कर सकता है। और सेल्फी के लिए इसमें दिया गया है 20 मेगापिक्सल का पॉपअप सेल्फी कैमरा। अगर हम कनेक्टिविटी की बात करें तो इसमें दिया गया है 3.5mm का ऑडियो पोर्ट, डुअल 4G VoLTE सपोर्ट, वाईफाई, ब्लूटूथ वर्जन 5, GPS, NFC और USB Type-C। Redmi ने K20 Pro के साथ Redmi K20 भी लॉन्च किया है जिसमें आपको सारी स्पेसिफिकेशंस तो सेम देखने मिलती है, सिर्फ इसमें एक चेंजेस है जिसमें हमें देखने मिलता है Snapdragon 855 की जगह हमें देखने मिलता है Snapdragon 730 का प्रोसेसर। Redmi K20 Pro आता है 3 कलर वेरिएंट में, फ्लेम रेड, ग्लेशियर ब्लू और कार्बन फाइबर ब्लैक। Redmi K20 Pro आता है 3 स्टोरेज वेरिएंट में जिसकी प्राइस को अगर हम डायरेक्टली इंडियन प्राइस में कन्वर्ट करते हैं तो होगा कुछ इस तरह। 6GB रैम विद 64GB इंटरनल स्टोरेज की प्राइस इंडिया में हो सकती है 25,000 रुपीज। 8GB रैम 128GB इंटरनल स्टोरेज की कीमत इंडिया में हो सकती है 28,000 रुपीज और 8GB रैम 256GB इंटरनल स्टोरेज की कीमत इंडिया में हो सकती है 30,000 रुपीज। और जो Redmi K20 Pro का बजट वेरिएंट है Redmi K20, उसकी स्टार्टिंग प्राइस है 20,000 रुपीज। Redmi K20 Pro फिलहाल तो सिर्फ चाइना में ही अवेलेबल है, लेकिन ये स्मार्टफोन इंडिया में भी बहुत जल्द ही अवेलेबल हो जाएगा। लेकिन ये इंडिया में Redmi K20 Pro के नाम से लॉन्च होता है या पोको F2 के नाम से लॉन्च होता है ये अब तक कंफर्म नहीं है। चलिए बात करते हैं अभी गिव अवे की। आप में से एक लकी व्यूअर को मिलेगा Redmi K20 Pro। आपको करना सिर्फ इतना है, इस वीडियो को लाइक करना है, यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में लिखना है आपको इस फोन में क्या अच्छा लगा या फिर आपको ये फोन क्यों चाहिए। जितना हो सके उतना इस वीडियो को शेयर करना है और अगर आपने अब तक गिज़मो इंडिया यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना है और हमारे ट्विटर और फेसबुक पेज को भी फॉलो करना है। आपको सिर्फ यही कुछ स्टेप्स फॉलो करना है और हो सकता है आप Redmi K20 Pro जीत जाए। Redmi K20 Pro के अलावा अभी हमारे चैनल में 3 और गिव अवेज चल रहे हैं जिसमें है Oppo Reno, Lenovo Z6 Pro और Realme X। आप उसमें भी पार्टिसिपेट कीजिए, किसे पता इन चारों स्मार्टफोन्स में से कोई एक स्मार्टफोन आप ही जीत जाए। तो इस वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें गिज़मो इंडिया यूट्यूब चैनल। मिलते हैं अगले वीडियो में।